Good morning, children. And in the last period, in the part first part three of this lesson, BP chose this lapse of memory. We had seen that Bipin Chaudhary was advised by Dr. Parit Chanda to visit Ranchi once again. For what? Because he said that it is a unique case for him. Why it is unique case for him? First time he is dealing with such case. Aise case usne kabhi apne life mein nahi dekha tha. It was out of his experience. Usne jitna bhi experience tha as a doctor, usme aisa case unhone kaisa nahi dekha tha. Dr. Hari Paresh Chanda said. What was unique about the problem of Bipin Chaudhary? The unique thing about his problem was that he was remembering everything only one episode of his life. That episode about the visit to Ranchi had slipped out of his mind. Uske dimag se nikal gaya tha. So what did Dr. Parit Chanda say? See, he said that I can't give you medicine. I don't have particular medicine for this illness. So he gave him one suggestion that you must visit Ranchi. So when you go to Ranchi and when you see the streets and streets matlab raste, when you see the hotels and when you meet people there, there is a possibility. What possibility is there? That you might remember some, that you may get back that memory. Usko aapko ye memory wapas aa sakti hai. To humne dekha tha ki filmon mein bhi aisa hota hai. Wo jaane ke baad usko yaad aa jata hai, wo cheeze dekhne ke baad humne dekha hai bahut sari filmon mein. So that's advice was given by Dr. Paresh Chanda. Now, तो हमने ये भी देखा था, वी हैड सीन दैट इन द सेम इवनिंग बिपिन चौधरी बुक अ टिकट एंड ही वेंट टू रांची एंड देन व्हाट हैपेंड आफ्टर गोइंग टू रांची वी विल सी इन दिस लास्ट सेक्शन पार्ट फोर्थ. लेट्स सी, आई विल रीड एंड देन आई विल एक्सप्लेन. गेटिंग ऑफ द ट्रेन एट रांची नेक्स्ट मॉर्निंग ही रियलाइज एट वंस दैट ही हैड नेवर बीन देयर बिफोर. गेटिंग ऑफ द ट्रेन, गेटिंग ऑफ व्हेन ही गेट डाउन ऑफ द ट्रेन, व्हेन द ट्रेन रीच रांची स्टेशन. And when he get down from the train, suddenly when he took a look around, जब आप उन्हें वो स्टेशन देखा, आजू बाजू का सब साइट्स देखा, suddenly he remembered that he had never visited there. First time he is coming now. He realized. He came out of the station, took a taxi and drove around the town for a while. He book a taxi, taxi means car, and then he traveled around the town. He took a round of the सिटी और द टाउन ऑफ रांची. रांची की तरफ चक्कर लगाया उन्होंने एंड फॉर अ वाइल, कुछ समय के लिए. ही रियलाइज दैट व्हेन ही वाज टेकिंग अराउंड ऑफ दैट टाउन, रांची शहर, ही रियलाइज दैट, रियलाइज मींस ही अंडरस्टूड दैट द स्ट्रीट्स, द बिल्डिंग्स, द होटल्स, द बाजार्स, द मोराबादी हिल, विथ नन ऑफ दीज हैड ही द स्लाइटेस्ट एक्वेंटेंस. एक्वेंटेंस मींस फैमिलियरिटी. When he saw all these things, hotels he saw the buildings in that city, he saw the Morabadi hills and then bazaars he saw, but he remembered that he did not know all these things. First time he was seeing all these things. He had no acquaintance. Acquaintance means he was not familiar. उन्होंने पहले कभी नहीं देखा था. Okay. Would a trip to the Hadru Falls help? Then he remembered. What thing he remembered? That he had also visited Hadru Fall. Hadru Fall visit किया था, ऐसा उसको बताया गया था. So he thought, should he go to Hadru Fall? Hadru Fall जाना चाहिए क्या? Will it help him to get back his memory? ऐसा उसको याद आ सकता है वहाँ जाने के बाद? He did not believe so, but he was not sure that after going to Hadru Fall he will remember the thing. इसको उसको guarantee नहीं थी. But even then he decided to go there. वो जाने की सोचता है. Why? Because he did not wish to live with the feeling. He did not want to live. Live means वो वापस नहीं जाना चाहता था. कहाँ? रांची से. कौन से फीलिंग्स के साथ? With which feeling? कौन से फीलिंग्स के साथ, कौन से भावनाओं के साथ वो वापस नहीं जाना चाहता था? कि that he did not tried enough. Tried enough means उसने पूरे प्रयास नहीं किए. अब रांची में आ ही गया था तो what he must do? He must try everything. सभी चीजें कर लेनी चाहिए. Hadru Fall पर भी जाके देखना चाहिए. Whether that Hadru Fall visit will help him or not, that is a different thing. But at least he will have the feeling that he tried everything. उसको जाने के बाद ऐसा तो feeling रहेगा कि मैंने सब प्रयास करके देख लिया. So he arranged a car and left for Hadru in the afternoon. He went to Hadru. He went to Hadru the same evening, the same afternoon. He by car से वो Hadru Fall गए. So
हड्रूफॉल में बताया था आपको कि उसको बताया गया था, वो जो परिमल घोष मिला था हॉस्पिटल उसको कालीचरण शॉप में, ही हैड टोल्ड हिम दैट एट हड्रूफॉल ही हैड फॉलन एंड दैट्स व्हाई देयर हिज देयर वाज अ नी कट ऑन हिज नी ही हिज नी वाज इंजर्ड. परिमल घोष हैड टोल्ड हिम इन द कालीचरण शॉप, दैट्स व्हाई ही डिसाइडेड टू विजिट दैट प्लेस. सो ही वेंट देयर इन द आफ्टरनून. देन व्हाट हैपेंड एट 5 o'clock इन द सेम आफ्टरनून, व्हाट हैपेंड 5 o'clock, टू गुजराती जेंटलमैन फ्रॉम अ ग्रुप ऑफ पिकनिकर्स. पिकनिकर्स मीन्स देर वॉज अ ग्रुप ऑफ गुजराती पीपल, दे हैड कम देयर फॉर पिकनिक. पिकनिक के लिए आए थे, साइट सींग के लिए आए थे हड्रूफॉल में. तो उसमें से दो जो जेंटलमैन थे, जो गुजराती पीपल थे दो, दे डिस्कवर्ड बिपिन बाबू. दे फाउंड बिपिन बाबू इन व्हाट कंडीशन, कैसे कंडीशन में देखा बिपिन बाबू को, लाइंग अनकॉन्शियस. ही वॉज लाइंग अनकॉन्शियस. अनकॉन्शियस मीन्स ही हैड लॉस्ट हिज सेंसेस, वो बेशुद्ध हो गए थे. फेंटेड, ही वॉज फेंटेड एंड ही वॉज लाइंग बिसाइड अ बोल्डर. BOULDER, बोल्डर मीन्स एक बिग रॉक, बड़े रॉक के बाजू में वो पड़े हुए थे, अनकॉन्शियस थे. और किन्होंने ढूंढा है, किसको दिखा, टू गुजराती पीपल. ओके, व्हेन ही केम राउंड, व्हेन ही केम राउंड, व्हेन ही रिगेन्ड हिज सेंसेस, व्हेन ही केम बैक टू कॉन्शियसनेस, जब वो कॉन्शियस हो गए मतलब सचेत हो गए, तो उन्होंने क्या किया, द फर्स्ट थिंग बिपिन बाबू सेड वॉज, द पहली चीज उन्होंने क्या कहा, बिपिन बाबू से मुंह से कौन सी निकली जब वो फिर से शुद्धि में आ गए, तो उन्होंने कहा, आई एम फिनिश्ड, आई एम फिनिश्ड, मेरा सब खत्म हो गया, आई एम फिनिश्ड, देर इज नो होप लेफ्ट. अब कोई होप नहीं है, कोई आशा नहीं बची है, मैंने सब कुछ ट्राई करके देखा. अब क्वेश्चन अराइजेस हियर, क्वेश्चन ये आता है कि बिपिन बाबू, व्हाई डिड बिपिन बाबू से दिस थिंग, कैन आई एम फिनिश्ड. और दूसरी चीज कि बिपिन बाबू वो वहां पे अनकॉन्शियस कैसे हुए, अनकॉन्शियस बेशुद्ध कैसे पड़े वो. तो देयर मे बी टू रीजन, मे बी टू रीजन. फर्स्ट फर्स्ट थिंग वॉज दैट बिकॉज वी हैव सीन दैट ही वॉज वेरी डिस्टर्ब फॉर फ्यू डेज, फ्रॉम फ्यू डेज ही वॉज वेरी डिस्टर्ब. ही वॉज नॉट टेकिंग प्रॉपर फूड ऑल्सो, ही वॉज नॉट ऑल्सो टेकिंग मेडिसिन एंड ही हैड ट्रेवल्ड अ लॉन्ग डिस्टेंस फ्रॉम कैलकटा टू रांची एंड ही वॉज वॉन्डरिंग इन द रांची सिटी, रांची में वो घूम रहे थे. दैट्स वाई ही माइट हैव बिकम वेरी टायर्ड, ही मे बी एग्जॉस्टेड, थक गए होंगे एंड दैट्स वाई ही माइट हैव बिकम अनकॉन्शियस, अनकॉन्शियस. सेकेंड कारण ये हो सकता है कि हमने देखा है कि बहुत सारे हम फिल्मों में भी देखा है कि जैसे आपकी मेमोरी लॉस हो जाती है, कैसे, इफ समथिंग हिट ऑन योर हेड, अगर आपको हेड को या ब्रेन को कुछ आपको लग जाता है, हिट हो जाता है, तो आपकी मेमोरी लॉस हो जाती है. और समथिंग एंड द सेम थिंग हैपन इफ, और फिर से आपको अगर वही जगह पे अगर फिर से कुछ आपको हिट किया, तो आपको फिर से वो मेमोरी, यू कैन गेट बैक द मेमोरी, ऐसी याददाश्त वापस भी आती है, हमने ऐसा फिल्मों में देखा है. तो सेम थिंग माइट हैव हैपन, बिपिन बाबू को लगा हुआ ले, मैं यहाँ पे गिरने के बाद हड्रूफॉल में मेरी मेमोरी गई होंगी शायद, तो या हो सकता है कि मैं इस बोल्डर जो है रॉक है इसके ऊपर अपना सर टकरा दूँ, तो हो सकता है देर इज अ चांस दैट आई मे गेट बैक माई मेमोरी. दैट इज द सेकंड रीजन, इट मे बी, यू कैन राइट बोथ द रीजन. ओके नाउ देन ही सेड देर इज नो होप लेफ्ट. देन नेक्स्ट मॉर्निंग बिपिन बाबू वॉज बैक इन कैलकटा, नेक्स्ट डे ही केम बैक टू कैलकटा. ही रियलाइज दैट देर वॉज ट्रूली नो होप फॉर हिम. नाउ ही वॉज वेरी डिस्टर्ब एंड ही थॉट दैट देर इज नो होप लेफ्ट फॉर हिम. ही वॉज श्योर, उसको यकीन हो गया कि दैट ही वॉज सिक एंड दैट ही हैज फॉरगॉटन दैट एपिसोड. हाँ, दैट एपिसोड एंड इन ही इज सफरिंग फ्रॉम सम हॉरिबल डिसीज, इसको अभी उसको यकीन हो गया. ओके, सून ही वुड लूज एवरीथिंग. अब उसके दिमाग में डिफरेंट टाइप्स ऑफ थॉट्स ही स्टार्टेड थिंग, डिफरेंट टाइप ऑफ थॉट्स स्टार्टेड कमिंग. व्हाट काइंड ऑफ थॉट्स स्टार्टेड कमिंग इन हिज माइंड, कौन से विचार आने लगे, दैट ही वुड लूज एवरीथिंग. अब वो सब कुछ भूल जाएगा, लूज एवरीथिंग, सब उसका बर्बाद हो जाएगा. व्हाट हिज विल टू वर्क, विल टू वर्क मीन्स काम करने की इच्छा. ही विल लूज दैट विल टू वर्क, अब उसको काम करने की इच्छा नहीं होगी. देन हिज कॉन्फिडेंस, ही विल लूज हिज कॉन्फिडेंस, उसका कॉन्फिडेंस अभी वो लूज कर देंगे. एंड हिज एबिलिटी, एबिलिटी मीन्स उसकी जो क्षमता है कार्य करने की, ही विल ऑल्सो लूज इट. ओके, हिज बैलेंस ऑफ माइंड, एट लास्ट ही विल लूज हिज बैलेंस. बैलेंस ऑफ माइंड मतलब वो अपने दिमाग, ही मे बिकम क्रेजी, ही विल बिकम मैड, ही विल बिकम इनसेन लाइक हिज ब्रदर, अपने भाई की तरह वो पागल हो जाएगा. ही विल लूज हिज बैलेंस ऑफ माइंड. वॉज ही गोइंग टू एंड अप इन द एजिलम, एंड ही स्टार्टेड थिंकिंग, विल आई
also be admitted to asylum, asylum, asylum means mental hospital. Will I be admitted to the mental hospital? Is my end is there in mental hospital? Mera end wahi pe hone wala hai kya? Bipin Babu could not think anymore. So he was very very disturbed and that's why he could not think anymore. Iske zyada wo kuch nahi soch pa rahe the. Back home he rang up Dr. Chanda. So he came back and he rang up telephone Dr. Chanda and asked him to come over. And he told him, Dr. Chanda, you please come back. Dr. Chanda wahi vyakti hai, doctor hai, jinhone who had suggested him to go to Ranchi. So he telephoned him told him to come to his house. Then after a shower, he took a shower, bath, shower means bath. He got into bed with an ice bag clamped on his bed. He went inside, lay down on his bed and he put ice bag. Ice bag means barf ki thaili hoti hai. He put ice bag on his head kai ke liye? To cool down because he was not feeling well that day. He was totally disturbed. So put ice bag on his head and just then a servant brought him a letter which someone had left in the letter box. And at that time, when he was putting the ice bag, so that time his servant came there. And what did he bring? The servant brought one letter. And whose letter was it? That letter was in a envelope. Okay. And that letter was someone had left in the letter box. Letter box jo the ghar mein samne lagaya hua tha, letter jisme wo kisi ne to bhi wahan pe letter mein box mein that letter had kept, kisne laake dala tha. A greenish envelope, that letter was having a greenish envelope of green color with his name in red ink, and Bipin Chaudhary's name was written in red ink. Red ink se uska naam likha gaya tha. Okay, us envelope pe. And above the name it said, aur wo jo name tha बिपिन चौधरी के ऊपर और एक सेंटेंस, एक दो वर्ड्स लिखे हुए थे. व्हाट वेर दोस टू वर्ड्स? अर्जेंट एंड कॉन्फिडेंशियल. अर्जेंट, दिस इज वेरी अर्जेंट एंड वेरी कॉन्फिडेंशियल. कॉन्फिडेंशियल मींस इसको सिर्फ ओनली बिपिन चौधरी शुड रीड इट. नो अदर पर्सन इज अलाउड टू रीड दिस लेटर. इट इज ओनली फॉर बिपिन चौधरी. इन स्पाइट ऑफ हिज कंडीशन, इन स्पाइट ऑफ मींस इसके बावजूद, इन स्पाइट ऑफ हिज पुअर कंडीशन, पुअर हेल्थ कंडीशन, बिकॉज ही वॉज सिक, he was feeling sick. In spite of that, uske bawajood Bipin Babu had a feeling that he ought to go through the letter. He had a feeling, usko aisi ichha hui ki that he should read the letter. He tore open the envelope. Tore open means usko open kiya letter ko, envelope ko phada, and he took out the letter. Usne letter nikala. This is what he read, aur usme kya likha tha, let's see. First thing, what was written in the letter and who had written the letter? Dear Bipin, the letter was like this. Dear Bipin, I had no idea that affluence would bring about the kind of change in you that it has done. Affluence, A-F-F-L-U-E-N-C, affluence means richness. Richness means Srimanti jala modha na, Amiri. I had no idea, mujhe nahi pata tha, that affluence would bring about the kind of change in you that it has done. Mujhe nahi pata tha ki rich banne ke baad you will completely change. Richness will bring a change in you. तुम्हें इतना बदल आ जाएगा श्रीमंत अमीर होने के बाद. वॉज इट सो डिफिकल्ट फॉर यू टू हेल्प आउट एन ओल्ड फ्रेंड डाउन ऑन हिज लक? वॉज इट रियली डिफिकल्ट फॉर यू? क्या बहुत इतना मुश्किल था तुम्हारी है टू हेल्प अ फ्रेंड हु वॉज डाउन ऑन हिज लक? डाउन ऑन हिज लक, हु वॉज गोइंग थ्रू अ बैड फेज ऑफ हिज लाइफ, हु वॉज फेसिंग लॉट ऑफ डिफिकल्टीज इन लाइफ. ऐसे व्यक्ति को जो बहुत मुश्किलों से जा रहा है, उसको हेल्प करना आपके लिए इतना मुश्किल था क्या? आई हैव नो मनी, मेरे पास कोई पैसा नहीं है. सो माई रिसोर्सेस आर लिमिटेड. माई रिसोर्सेस, रिसोर्सेज मीन फ्रॉम वेयर आई कैन अर्न मनी, जहां से मैं पैसा कमा सकता हूँ उसको बोलते रिसोर्सेज. दो दे आर लिमिटेड, दे आर वेरी फ्यू. आई हैव नो गुड जॉब, आई हैव नो वर्क, दैट्स वाई माई रिसोर्सेज टू अर्न मनी आर वेरी लिमिटेड. मेरे पैसों के स्त्रोत बहुत कम है, सो रिसोर्सेज बहुत कम है. वॉट आई हैव इज इमेजिनेशन, बट वॉट डू यू आई हैव, मेरे पास क्या है? आई हैव इमेजिनेशन. इमेजिनेशन क्या होती है? कल्पना शक्ति. कर मैं सोचने का जो मेरे पास पावर है वो बहुत अच्छा है. इमेजिनेशन बहुत है मेरे पास. अ पार्ट ऑफ विच आई यूज, जो राइटर्स होते हैं उनके पास इमेजिनेशन बहुत अच्छा होता है. जो पोएट्स होते हैं उनके पास इमेजिनेशन होता है, तो उसके कारण वो इतना अच्छा स्टोरीज क्रिएट कर सकते हैं. तो वो क्या कहता है चुन्नीलाल की, आई हैव इमेजिनेशन, दो आई हैव नो जॉब, I have no money, but I have got very good imagination. And a part of which I have used a part, chota sa hissa, us imagination ka, I have used for what?
इन रिट्रीब्यूशन रिट्रीब्यूशन का अर्थ होता है, इन रिट्रीब्यूशन का अर्थ होता है पनिशमेंट। पनिशमेंट किसको? पनिशमेंट फॉर यू, पनिशमेंट फॉर यू। फॉर व्हाट? व्हाई आई वांट टू पनिश यू? फॉर यूअर अनफीलिंग बिहेवियर। अनफीलिंग बिहेवियर मतलब सेल्फिश बिहेवियर। यू डोंट केयर अबाउट अदर्स, यू डोंट केयर अबाउट यूअर फ्रेंड, दैट इज यूअर अनसेल्फिश, सॉरी दैट इज यूअर सेल्फिश बिहेवियर। एंड बिकॉज फॉर दैट सेल्फिश बिहेवियर आई वॉन्टेड टू टेक वॉट रिवेंज, मुझे रिवेंज लेना था तुमसे, बदला लेना था। आई वॉन्टेड टू पनिश यू। व्हाई आई वॉन्टेड टू पनिश यू? बिकॉज यू डिड नॉट हेल्प मी। वॉट काइंड ऑफ हेल्प वॉज एक्सपेक्टेड फ्रॉम बिपिन बाबू? बिपिन बाबू क्या एक्सपेक्ट कर रहा था? दैट ही शुड हेल्प हिम टू फाइंड अ जॉब, एक जॉब काम ढूंढने का वो सोच रहा था, मतलब मदद मांग रहा था, बार बार आ रहा था चुन्नीलाल उसके यहाँ, बट बिपिन चौधरी डिड नॉट हेल्प हिम। सो दैट्स वाई ही सेड आई यूज अस इमेजिनेशन, दैट पार्ट ऑफ दैट इमेजिनेशन, उस इमेजिनेशन जो मेरे पास एक कल्पना शक्ति उसका मैंने हिस्सा यूज किया। फॉर व्हाट? टू पनिश यू, बिकॉज यू आर सेल्फिश पर्सन, यू डिड नॉट केयर अबाउट द फीलिंग्स ऑफ द अदर, यू नेवर हेल्प द फ्रेंड्स लाइक मी, दैट्स वाई आई वॉन्टेड टू पनिश यू। ओके, वेल यू विल बी ऑल राइट अगेन नाउ, आफ्टर रीडिंग दिस लेटर यू विल बी ऑल राइट, यू विल बिकम ओके नाउ, गुड। अ नॉवेल मतलब एक कादंबरी आई हैव रिटन इज बींग कंसिडर्ड बाय अ पब्लिशर। वन नॉवेल आई हैव रिटन एंड आई हैव गिवन दैट नॉवेल टू अ पब्लिशर। पब्लिशर मीन वन हु पब्लिश दैट बुक, जो नॉवेल लिखा वो पब्लिशर को दिया है पब्लिश करने के लिए। इफ ही लाइक्स इट इनफ, इफ दैट पब्लिशर लाइक्स द नॉवेल, उसको कादंबरी जो नॉवेल लिखा है मैंने उसको अगर पसंद आया है, इट विल सी मी थ्रू द नेक्स्ट फ्यू मंथ्स, मेरे कुछ आगे के महीने अच्छे तरह गुजर जाएंगे, बिकॉज आई विल अर्न सम मनी फ्रॉम दैट नॉवेल। वट एंड यूअर्स चुन्नीलाल, नीचे लिखा है यूअर्स चुन्नीलाल। वट डज इट मीन? इट मीन्स दैट जो ट्रिक खेला था चुन्नीलाल, मतलब बिपिन चौधरी वॉज ऑल राइट, ही हैड नॉट लॉस्ट हिज मेमोरी, बट इट वॉज अ ट्रिक। ट्रिक मतलब एक युक्ति खेली थी किसने? बिपिन चुन्नीलाल ने, उसको परेशान करने के लिए। और जो दिनेश मुखर्जी था या परिमल घोष था जो कालीचरण शॉप में मिला था, दे वेयर हिज मैन, हुज मैन? चुन्नीलाल के आदमी थे। चुन्नीलाल ने उनको इस तरह से बताने के लिए उसको कहा गया था, और डॉक्टर चंदा को पता नहीं था, डॉक्टर चंदा उसमें इन्वॉल्व नहीं था, इसलिए वो बिपिन चौधरी के यहाँ उनको समझ में नहीं आता, मतलब क्योंकि डॉक्टर चंदा को कि वो उसको लगता है कि एक शायद ऐसा ही केस हुआ होगा। लेकिन ये जो तीन लोग थे, चुन्नीलाल, परिमल घोष और दिनेश मुखर्जी, ये तीनों लोगों ने उसके साथ ये अच्छी तरह से एक ट्रिक खेली उसके माइंड में, ताकि उसको फील कर सके, उसको एक लेसन टीच कर सके कि यू मस्ट हेल्प यूअर फ्रेंड, यू शुड नॉट चेंज व्हेन यू बिकम रिच। रिच बनने के बाद आदमी ने अपने को दोस्तों को नहीं भूलना चाहिए, गरीबों को ऐसे कठिन समय में जो भी फ्रेंड्स उसको मदद करनी चाहिए, लेसन उसको सिखाना चाहता था चुन्नीलाल, और सक्सेसफुल हुआ। उसके बाद क्या हुआ? व्हेन डॉक्टर चंदा केम, नाउ डॉक्टर चंदा केम, डॉक्टर चंदा को इन्होंने इन्वाइट किया था बिपिन बाबू सेड, और जब आया तो उन्होंने पूछा हाउ आर यू, व्हाई डिड यू कॉल मी लाइक दिस, सम क्वेश्चन ही आस्क टू बिपिन बाबू। बिपिन बाबू पूछा तो बिपिन बाबू व्हाट डिड बिपिन बाबू टेल हिम? आई एम फाइन, मैं ठीक हूँ अभी। इट ऑल केम बैक एज सून एज आई गॉट ऑफ द ट्रेन एट रांची। व्हाई ही सेड व्हेन आई वेंट टू रांची एंड व्हेन आई गॉट डाउन फ्रॉम द ट्रेन आई रिमेंबर्ड एवरीथिंग। झूठ बता रहा है उसको, हाँ वो बता रहा है कि जैसे ही मैं उतरा रांची से मुझे सब कुछ याद आ गया। अ यूनिक केल, और डॉक्टर चंदा ने जब से सुना तो उसको लगा कि माय प्लान वर्कड, माय एडवाइस वर्क, मेरा एडवाइस वर्क किया ना, सक्सेसफुल हुआ, तो ही बिकेम वेरी हैप्पी डॉक्टर चंदा। आई शैल सर्टनली राइट अबाउट इट इन अ मेडिकल जर्नल, ही सेड, ओह दिस इज अ वेरी नाइस केस, आई विल राइट दिस केस इन अ मेडिकल जर्नल। मेडिकल जर्नल क्या होता है? जिसमें इन्वेंशन, मेडिकल फील्ड से रिलेटेड जो इन्वेंशंस होते हैं या यूनिक केसेस होते हैं, कुछ अजीब तरह का जो केसेस होते हैं उसका, उसके बारे में लिखा जाता है, इन्वेंशंस के बारे में लिखा जाता है मेडिकल जर्नल में। तो उसने कहा कि ये केस यूनिक है कि आज तक ऐसा केस हमने देखा नहीं है कि आप वहाँ जाके आपको सब याद आ गया रांची में, तो इसके बारे में मैं जरूर मेडिकल जर्नल में आई विल राइट इन मेडिकल जर्नल। हु सेड दिस? डॉक्टर चंदा। द रीजन वाई आई सेंड फॉर यू, सेड बिपिन बाबू। बिपिन बाबू सेड द रीजन वाई आई सेंड फॉर, मैंने व्हाई डिड आई कॉल यू, मैंने आपको बुलाया इसलिए डॉक्टर, इज दैट आई हैव अ पेन इन द हिप। हिप मीन्स कमर के नीचे मेरे पास थोड़ा क्या है, पेन है, पेन मीन्स दर्द है। फ्रॉम अ फॉल आई हैड इन रांची, बिकॉज आई हैड अ फॉल, फॉल में गिर गया था, कहाँ पे? इन रांची, रांची में कहाँ पे वो, नियर बोल्डर हड्रू फॉल में गिर गया था अभी भी। इफ यू कुड प्रिस्क्राइब अ पेन किलर, प्रिस्क्राइब मीन्स कैन यू सजेस्ट सम पेन किलर फॉर दैट, आई एम हैविंग अ पेन, विल यू प्लीज सजेस्ट सम
pain for me, sorry, painkiller for me. And in this way, this lesson ends here, and the author is Satyajit Ray. I hope you all enjoyed the lesson, and you must read once again all the four parts, and then in the next period we will discuss the question and answer. Okay.